अप्पू का बिल्ला बाजार जाता है, ताज़ी सब्जी और मटन लेकर आता है। घर आते ही सफाई करता है, फिर मस्त गोभी और मटन की रेसिपी बनाता है और मज़े से खाता है। तभी बॉस का फ़ोन आता है, खेत में चूहे बहुत हो गए हैं। बिल्ला फौरन खेत पहुंचता है, चूहों का शिकार करता है और उन्हें फ्राई करके मज़े से खा जाता है। इससे खेत की फसल भी बच जाती है। और हाँ, बिल्ला सिर्फ आपसे लाइक और सब्सक्राइब चाहता है।